والصلاة والسلام على الحسن المجتبى والحسين المظلوم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين المنتخبين لا سيما بقية الله في الأراضين روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفدا ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد قال الله تعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين صلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد مؤمنین کرام سامعین محترم عزیزان کرام قدر ارادہ الہی اور وارثان زمین اس عنوان سے ہماری گفتگو کا سلسلہ جاری ہے موضوع پر گفتگو کے لیے سورہ مبارک قصص کی 5 نمبر آیت کو عنوان کے طور پر انتخاب کیا سرنامہ کلام کے طور پر انتخاب کیا اور آپ کی خدمت میں تلاوت کا شرف حاصل کیا پروردگار ارشاد فرما رہا ہے وَنُورِیدُو اور ہم نے یہ ارادہ کیا ہے اَنَّ مُنَّا کہ ہم منت گزاری کریں گے احسان کریں گے اپنا عَلَى الَّذِينَ اسْتُزْعِفُوا فِي الْأَرْضِ ان لوگوں پر جو زمین میں ضعیف کر دیے گئے اور جب ہم ان پر منت گزاری کریں گے ان کے اوپر احسان کریں گے تو یہ احسان ظاہر کیسے ہوگا وَنَجْعَلَهُمْ أَئِمَّا ہم زمین پر انہیں امام اور رہبر بنائیں گے وَنَجْعَلَهُمُ الْوَارِثِينَ اور انہی کو ہم زمین پر اپنا وارث قرار دیں گے میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا انسان کا علم بھی نہایت محدود اور ناقص انسان کا ارادہ عالم ارادہ میں اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے نہایت ضعیف سا ایک ارادہ ہے جو اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں دیا کسی جگہ تک پہنچنے میں جتنے فیکٹرز انوالو ہوتے ہیں اگر کبھی ہم ان کو کاؤنٹ کرنے میں کوشش بھی کریں تو ہم ان کو کاؤنٹ نہیں کر سکتے مثلا یہاں مجلس میں پہنچنے تک میرے کتنے فیکٹرز انوالو ہیں اگر میں اس کو گننا بھی چاہوں تو گن نہیں سکتا اب آخری مرحلے میں آ کر پروردگار واحد ذات ہے کہ جو ارادہ تفویض کرتی ہے اپنی قدرت سے ایک مقام جا کر وہ میرے لیے ایسا بناتا ہے کہ جہاں پر مجھے فیصلہ کرنا ہوتا ہے وہ سب کچھ بناتا ہے آخر میں ایک چھوٹا سا مرحلہ ہاں یا نہ کا میرے ہاتھ میں آتا ہے جہاں مجھے فیصلہ کرنا ہوتا ہے اور میں اسی ہاں یا نہ کے درمیان میں اپنے آپ کو بہت مختار سمجھنے لگتا ہوں جبکہ اس ہاں اور نہ سے پہلے بھی میرا کوئی ارادہ کوئی اختیار نہیں تھا اور اس کے انجام دینے کے بعد بھی کوئی ارادہ اور اختیار باقی نہیں رہتا لہذا غور کیجئے گا ہم جو بعض اوقات اپنے آپ کو مجبور تصور کر رہے ہوتے ہیں ایک فیکٹر تو یہ ہے کہ اتنے فیکٹرز انوالو ہوتے ہیں کہ انسان جب غور کرتا ہے تو اسے پتہ لگتا ہے کہ اس عالم ارادہ میں عالم اختیار میں میری تو کوئی حیثیت ہی نہیں ہے لیکن بالاخر ایک پوائنٹ ایسا ہوتا ہے کہ جہاں پر اللہ تبارک و تعالی اس کو ارادہ تفویض کرتا ہے کم از کم ہاں یا نہ کے درمیان میں وہ ایک فیصلہ کرتا ہے اب اس فیصلے کے لیے بھی کنفیوژن پیدا ہو جاتی ہے ذہن میں اور وہ کنفیوژن کہاں پیدا ہوتی ہے وہ کنفیوژن پیدا ہوتی ہے جب میں اپنے عمل کو اپنے کام کو علم خدائی کے حوالے سے دیکھتا ہوں
अब एक बहस है, तारीख में हमेशा से ये बहस पेचीदा रही है, आम तौर पर भी लोगों के जहन में पेचीदगी बाकी रहती है। मसलन हमने जो काम अंजाम दिया, आया वो इल्म खुदा में था या नहीं था? अब हमने अपनी मर्जी से अंजाम दिया है या इसलिए अंजाम दिया है कि इल्म खुदा में था? और यहां हम कंफ्यूज हो जाते हैं थोड़ा सा। मसलन अगर इल्म खुदावंद में है कि मसलन शिमर इमाम हुसैन को कत्ल करेगा, अब अगर ये बात इल्म खुदा में है तो फिर शिमर का क्या कसूर? यहां मसला शुरू हो जाता है कि अगर ये बात इल्म खुदावंद में है और शिमर ने इमाम हुसैन को कत्ल किया तो शिमर का क्या कसूर है? अगर इल्म खुदावंदी में ना होती तो ना करता। अब ये जो मरहला होता है या इस जैसे जितने भी मराहल होते हैं वो हमें कर देते हैं कंफ्यूज। लेकिन आज मैं आपको इसका एक बहुत ही आसान सा हल बताऊंगा। बहरहाल मेरी कोई हैसियत नहीं है, जिसका मेंबर है उसकी अता है, हमारा अपना वाकई कोई कमाल नहीं है, लेकिन हल है, एक हल है। जब भी हम माजी के मामलात को हल करने की कोशिश करते हैं हम कन्फ्यूज़ हो जाते हैं, क्योंकि ये तो हमारा यकीन है कि इल्म खुदावंद में चीज़ें हैं। मैंने इसीलिए पहली गुफ्तगू में आपकी खिदमत में अर्ज़ किया था कि हम इल्म खुदा की कैफियत को समझ ही नहीं सकते। ला महदूद है, अज अव्वल परफेक्ट है, और जायद पर ज़ात नहीं बल्कि ऐन वजूद है, परवरदिगार है। अब इन किस इल्म की कैफियत क्या है ये हम नहीं समझ सकते, समझ ही नहीं सकते। कन्फ्यूज कहाँ होते हैं? कन्फ्यूज उस वक्त होते हैं जब हम माजी की दास्तान को, माजी की बातों को इल्म खुदा के साथ मैच करके इल्म खुदा के मुकाबले पर लाकर देख रहे होते हैं। आपने अपने इरादे और इख्तियार की बहस को देखना है कि इल्म खुदा से उसका क्या रब्त है, तो अपने हाल और मुस्तकबिल में कर बहस करते हैं, मसला हल हो जाएगा। मसलन मैं अभी पानी पीऊंगा या नहीं, ये इल्म खुदा में है या नहीं? यकीनन है। अभी तो मुझे भी नहीं पता ना कि है या नहीं, मुझे नहीं पता, ना आपको पता ना मुझे पता, लेकिन क्या मैं इस वक्त पानी पीने में मुख्तार हूं या नहीं? मुख्तार हूं या नहीं? भाई मैं अगर इसलिए कि हमारी हैसियत ही नहीं है किसी को इरादा और इख्तियार देने की। जो जात खुद गनी होती है वो जानती है कि कैसे इरादा भी देना है और इल्म को भी बाकी रखना है। हम नहीं कर सकते, हमारे बस की बात नहीं है, ना हम समझ सकते हैं ना हम उस कैफियत को कभी अपने लिए तसव्वुर कर सकते हैं। लेकिन जो चीज हमने अपने लिए वाज़े करनी है वो बस इतनी है कि जब मैं कोई अमल अंजाम दे रहा होता हूं, अभी इस वक्त आप कोई अमल करना चाहें, आपका वो अमल आपके अपने इरादे और इख्तियार से होगा या नहीं? अगर होगा तो इसका मतलब आप मुख्तार हैं, कम अज कम उस काम को उस वक्त में अंजाम देने के लिए आपके पास इरादा और इख्तियार मौजूद है। अब वो काम होगा नहीं होगा कैसे होगा ये इल्म इलाही में मौजूद है, जो कि हमारे इरादे और हमारे इख्तियार को मुतासर नहीं करता। अब मैंने कल आपकी खिदमत में अर्ज किया था, इतने ज़ईफ इरादे होने के बावजूद परवरदिगार का लुत्फ और एहसान क्या है कि जब हम अपना ये ज़ईफ सा इरादा भी परवरदिगार की मर्जी के मुताबिक करार दे देते हैं तो वो हमारे इस ज़ईफ से इरादे को अगर कबूल कर ले तो फिर इख्तियार की दुनिया हमारे सामने लाके रख देता है। ज़ईफ सा इरादा है लेकिन इसको भी अगर आपने अल्लाह के हुजूर तस्लीम कर दिया
किया तो फिर वो आपको साहिब इख्तियार बनाना शुरू करता है। इंशाल्लाह इसकी तफसीलात कभी विलायत की बहस करूंगा आपकी खिदमत में, तो वहां पर तफसील से आपकी खिदमत में अर्ज करूंगा कि विलायत का माना क्या है। और विलायत हासिल जब होती है तो फिर कौन कौन से मकामात इख्तियार हैं जो इंसान को परवरदिगार अता करता है। बस आज गौर कीजिएगा, ये हमारा मसला। लेकिन जब खुदा के इरादे का मरहला आता है और खुदा इरादा करता है, तो मैंने अर्ज किया कि खुदा का इरादा हमारे इरादे से बिल्कुल मुख्तलिफ है। हमें और आपको समझाने के लिए उसने सिर्फ ये कहा है कि जब मैं इरादा करने के बाद ये कहता हूँ कुन हो जा, वो चीज हो जाती है। ये मुझे और आपको समझाने के लिए कहा है। वरना उलमा फरमाते हैं कि परवरदिगार का इल्म जब तनज़्ज़ुल पैदा करता है तो पहले मरहले में वो मशीयत की सूरत में ज़ुहूर करता है। खुद मशीयत और इरादे में क्या फर्क है? फरमाया कि मशीयत तकरीबन जहां पर भी तकवीन है वहां पर मशीयत जारी होती है, जहां पर भी किसी चीज का होना पाया जाता है वहां मशीयत है, और इरादा वहां पर है जहां पर परवरदिगार ने तशरी को जारी किया है इरादे और इख्तियार के साथ। तीसरा मरहला इरादे का होने के बाद कोई भी अम्र जारी होने के लिए मकाम कद्र में आता है। अगर कद्र में आने के बाद वो मुकद्दर हो जाए तो उसका आखिरी मरहला कजा कहलाता है, और जब परवरदिगार के कजा के मरहले से अम्र गुजर जाता है तो फिर वो हतमन जारी होकर रहता है। ये सारे मराहिल अपनी जगह तफसील चाहते हैं, मैंने आज सिर्फ आपको बताया इसलिए है ताकि आपके जहनों में एक बात बाकी रह जाए। तफसील अपनी जगह पर करते हैं। आज जिस चीज को डिस्कस करना है वो है इरादा। अब गौर कीजिएगा, जब परवरदिगार इल्म से तनज़्ज़ुल पैदा होता है और इरादे की मंजिल में दाखिल होता है, ये जो तनज़्ज़ुल का लफ्ज़ कह रहे हैं हम आपको अपने आप को समझाने के लिए कह रहे हैं, वहां परवरदिगार के यहाँ तनज़्ज़ुल माना पैदा नहीं करता, लेकिन हम और आप अपने आप को समझाने के लिए एक दूसरे के अंदर मरहलावार समझने के लिए। इल्म के बाद जब इरादे का मरहला आता है तो मैंने अर्ज किया इरादे इलाही होते ही शय को वजूद में आना होता है। हत्ता कुन और फयकुन के दरमियान जो फासला है लफ्जों का, वो फासला भी वजूद में नहीं आता। अब और कीजिएगा, वो फासला भी पाया नहीं जाता। लेकिन जब अल्लाह ने अब हमें और आपको समझाने के लिए कहा तो कहा कुन फयकुन, ये नहीं कहा कुन फकान। और कीजिएगा, अल्लाह तबारक व तआला ने क्या फरमाया? कहा कुन फयकुन, ये नहीं कहा कुन फकान। मैंने कहा हो और वो हो गया, माजी नहीं है। और कीजिएगा, यहां अजीब फसाहत है यहां पर, इसलिए कि माजी एक हद पर आकर खत्म हो जाता है, और जिसका अम्र खत्म हो जाए वो खुदा नहीं होता। जिसका अम्र खत्म हो जाए, जिसके लिए कोई हद हो उसके इरादे के लिए, वो खुदा नहीं होता। गौर कीजिएगा, ये जो अल्लाह ताला ने फरमाया यकून, यकून मुजारे का सीगा है। आप जानते हैं अरबी में मुजारे एक ही वक्त में प्रेजेंट और फ्यूचर दोनों के लिए इस्तेमाल होता है, हाल और मुस्तकबिल दोनों के लिए इस्तेमाल होता है। लिहाजा हमारे यहाँ अक्सर उलमा जो बहस करते हैं कहते हैं कि जो हजरत ने आवाज दी का हल में नासरिन यंसुरुना, यंसुरुना का मतलब क्या है? करबला में जिस दिन ये आवाज लग गई उस दिन से लेकर कयामत तक जब तक यजीदियत बाकी रहेगी हुसैन की नुसरत जारी रहेगी। लिहाजा करबला जमान और मकान में मुकय्यद नहीं है, अपने जमाने के यजीद को पहचान कर उसके सामने खड़ा हो जाना आज भी करबला है, हुसैन की नुसरत है। बस और कीजिएगा, मेरे मौला ने अपने ये जमाने के यजीद को नहीं छोड़ा, बल्कि ता कयामत आने वाले यजीदों के लिए एक सिलसिला कायम किया है। अब करबला एक बार बरपा हुई है, हुसैन अलैहिस्सलाम ने एक मर्तबा नुसरत के लिए पुकारा है, जहां कहीं पर भी यजीदियत सर उठाएगी हुसैनियत का नारा लगाकर उसको दफनाने वाले अपने जमाने के असहाबे हुसैन बनते चले जाएंगे।
लिहाजा कर्बला का सफर जारी रहेगा, गौर कीजिएगा। लेकिन अब जब अल्लाह ने कुन कहा है, फयकून का माना क्या है? फयकून का माना यह है सदाए कुन जब तक बाकी रहेगी, अम्र और इरादा परवरदिगार का जारी जब तक रहेगी, बस एक कंटिन्यूटी है। अब ये मैंने साबित नहीं किया, गौर कीजिएगा, अभी ये मैंने अभी बात नहीं की, अभी मैं आपको एक मकाम तक पहुंचाना चाहता हूं। हमने नहीं कहा, साइंसदान एक जमाने में ये समझते थे कि यही कायनात है जो है और इसी के अंदर ये सितारे और सैयारे हैं। लेकिन अब जब साइंस ने तरक्की की तो एक अभी तक साइंस कायनात के कोनों को दरियाफ्त नहीं कर सका। अभी तक साइंस को ये नहीं पता लगा कि कायनात बड़ी कितनी है, हमें नहीं पता भी। लेकिन एक मर्तबा जब वो इंस्ट्रूमेंट्स तैयार हुए, रेडियो एक्टिव टेलीस्कोप जब तैयार हुए, तो इंसान ने बहुत दूर दराज के रास्तों को जब दरियाफ्त करना शुरू किया, वाहिद बात जो इंसान को समझ में आई वो ये थी कि अब ये कायनात रुकी हुई नहीं है, स्टैटिक नहीं है। आपको याद होगा, जिन्होंने थोड़ी बहुत साइंस पढ़ी हुई है वो अच्छी तरह जानते हैं, थर्मोडायनामिक की एक थ्योरी पेश की गई थी एक जमाने में, और थर्मोडायनामिक की थ्योरी ये कहती थी एनर्जी वर्किंग के दौरान आहिस्ता आहिस्ता रिलीज होकर फना होती जाती है, और ये एनर्जी लेवल आहिस्ता आहिस्ता कम होता जाएगा, एक मकाम आएगा जहां पर सारे का सारा मादा एनर्जी लेस होकर एक जुमूद की शक्ल इख्तियार कर लेगा। इस जुमूद को साइंसदानों ने उस जमाने में कहा था ये वो मौत है कि जिसके बाद अल्टीमेट मौत, कहां जहां पर सिर्फ मादा रह जाए, एनर्जी ना हो। अब मैं कभी इंशाल्लाह तौहीद की बहस होगी तो वहां पर आपकी खिदमत में ये भी अर्ज करूंगा इंशाल्लाह कि ये मादा कहां से आया और इसके अंदर हरकत कहां से आई। बिग बैंग का सारे का सारा जवाब दूंगा आपको इंशाल्लाह, मौका रहा कभी तौहीद पर गुफ्तगू रही तो तफसील सर्च करूंगा। अभी गौर कीजिएगा, आज जाके साइंसदानों को यह पता लगा नहीं भाई थर्मोडायनामिक्स वगैरह का कोई मरहला नहीं है। क्यों? इसलिए कि ये कायनात अव्वल तो महदूद नहीं है, दूसरा स्टैटिक नहीं है, डायनामिक है, और हर मरहले में ये कायनात फैल रही है। बस हर मरहले में कोई ताकत का मंबा है जो मुसलसल चीजों को वजूद अता कर रहा है। अभी तक उनको उस मादे, वो जो मरकज है जो कि तमाम चीजों को वजूद अता कर रहा है, पता नहीं लग सका। सिर्फ इतना समझे हैं कि कोई एक ऐसा ताकत का मंबा मौजूद है जो लामहदूद ताकत रखता है, और वो लामहदूद ताकत जर्रों को वजूद में लाकर कायनात को मुसलसल खल्क करती जा रही है। बस तुम्हें आज पता लगा, मेरी बीबी ने 1400 साल पहले खुतबे फिदकिया में इसका जवाब दिया। तुम समझ रहे हो कि मेरी बीबी फिदक में अपना हक मांगने जा रही है? अरे फिदक तो मेरी बीबी के पैर की जूतियों का सदका है, ये तो मेरी बीबी वैसे ही फकीरों को दे देती, और फकीरों को दी हुई चीज बीबी वापस नहीं मांग। बस बीबी फिदक मांगने नहीं गई थी, ये बताने गई थी कि हक कौन है और कहां है। और फिर ये बहाना होता है अहले बैत के लिए कि जब हक को आश्कार करने पर आते हैं तो अपने इल्म में खुदाई का इजहार करते हैं। 1400 साल पहले मेरी बीवी ने कहा यब्दाउल खल्क, अल्लाह ने खल्क की इब्तिदा की, ला मिन शैइन, शै से नहीं की, बल बे कुदरत ही, अपनी हाल और मुस्तकबिल। मुस्तकबिल तो जारी है, मुस्तकबिल तो साबित हो गया, कुन का हाल क्या है? अब मुझे नहीं पता ये कुन कब कहा गया, अभी तो कायनात भी खल्क नहीं हुई होगी, कुछ भी नहीं थी। गौर कीजिए, जब कायनात खल्क नहीं हुई तो कोई भी जमान और मकान का तस्वुर ईजाद ही नहीं हुआ, सिर्फ परवरदिगार की जात है। अब जब से वो है तब से कुन है, और अगर कुन है तो कुन का पहला असर हाल होना चाहिए या नहीं होना चाहिए? अब याद गौर करना, यानी कुन के दो असर हैं, एक प्रेजेंट और एक फ्यूचर।
वो प्रेजेंट, वो प्रेजेंट। अब देखें जब प्रेजेंट कहा जाएगा क्या होगा, ये जो प्रेजेंट है, जैसे ही कुन कहा जाएगा, एक मर्तबा हाल में आने वाली चीज, उस वक्त का हाल आप जो मर्जी तसव्वुर कर ले, उस वक्त का प्रेजेंट जो मर्जी तसव्वुर कर ले, उसने एक मर्तबा कुन के सारे इरादे को अपने पास तहम्मुल किया होगा, हाल ने एक दफा किया होगा, उस हाल से अब आगे कुन जितना जारी होगा वो उस हाल से जारी होगा, वो हाल के जो अल्लाह के कुन कहते ही वजूद में आया, जिसमें और खुदा में ना कोई जमाने का फासला है ना मकान का फासला है, उसका नाम अव्वल मखलूक है। अब तलाश कर लो अव्वल मखलूक कायनात में सिवाय नूर मोहम्मद आल मोहम्मद के कोई और नहीं है। लिहाजा अब गौर कीजिएगा कुन की पहली तजल्ली क्या है। अब वक्त नहीं है, यहाँ जमाना नहीं है, यहाँ मकान नहीं है, ये इरादे का कुन अल्लाह तबारक व तआला के इल्म में जब भी आया है, इसने जो भी शक्ल पैदा की है उसी वक्त। अब ये कब था, कब को तायुन नहीं किया जाता, क्यों? इसलिए कि खुदा जब से है तब से उसका इल्म है, जब से उसका इल्म है तब से उसका इरादा है, जब से इरादा है। लिहाजा गौर कीजिएगा। मैंने कहा इरादा, इरादे से एक मरहला पहले क्या होती है, मशीयत। मशीयत वो होती है जो किसी भी चीज की एग्जिस्टेंस के लिए होती है, किसी भी चीज की बीइंग एग्जिस्टेंस के लिए जो चीज इस्तेमाल होती है वो मशीयत है। अब गौर कीजिएगा, यानी क्या, इल्म के फौरन बाद मशीयत का जो मरहला है, उस मशीयत के मरहले में जो चीज उसी वक्त वजूद में आई है वो नूर मोहम्मद आले मोहम्मद है। इसीलिए फरमाया नहनो मशीयतुल्लाह, हम अल्लाह की मशीयत है। बस जब से इल्म है तब से मशीयत है, और जब से मशीयत है तब से नूर मोहम्मद आले मोहम्मद मौजूद है। ये नूर है, ये वो नूर है जिसने इस इरादे कुन की पहली तजल्ली को, उनको सबसे पहले मरहले में जिसने मुतहम्मिल किया वो नूर मोहम्मद आले मोहम्मद है। अब तहम्मुल करने के बाद ये जहां जहां इरादे की सूरत में तजल्ली करेगी उसका जरियान मोहम्मद आले मोहम्मद से होगा। सब वहां से होगा। अब जितना कुछ भी हो रहा है वो अव्वल मखलूक से बाहर जारी होकर हो रहा है। अब हुआ क्या, गौर कीजिएगा, पहला मरहला कुन का, पहला मरहला समझा, ये कुन का मरहला, जब पहली मर्तबा नूर मोहम्मद आले मोहम्मद। अब इसके बाद जो कुछ भी है, जितना इस मरहले से तनसुल करता चला जाता है, अपने रुतबे वजूदी में वजूद में आता चला जाता है। लेकिन जो भी चीज इस कुन से वजूद में आ रही है वो अपनी जगह पे परफेक्ट है, अपनी जगह पर कामिल है, लेकिन बिलाखिर रुतबे वजूदी के एतबार से अब जो दूसरे मरहले में आएगा वो पहले जैसा नहीं होगा, जो तीसरे मरहले में आएगा वो दूसरे जैसा नहीं होगा। जैसे जैसे रुतबा वजूदी दूर होता चला जाएगा, तजल्ली ये कुन उसके वजूद से कम तरीन जहूर पैदा करेगी, अपनी जगह परफेक्ट होगा लेकिन हर पहले वाले से नाकिस होगा। सही। अब ये तजल्ली जब फैली है, इस तजल्ली के फैलने से आखिरी चीज जो कायनात वजूद में जाहिर हुई है वो जर्रा है। अब जर्रे को हमारे और आपके यहां किस नाम से जाना जाता है, एटम। अब एटम के पीछे क्या है, क्वार्ट्स पार्टिकल क्या होता है वगैरह वगैरह, वो एक अलग बहस है, लेकिन साइंसदानों से बहस करके बता रहा हूँ। ये जो बात यहाँ पे कह रहा हूँ, मेंबर से जिम्मेदारी से कह रहा हूँ, उन अफराद से बहस करके और बात करके कह रहा हूँ जिन्होंने फिजिक्स में पोस्ट डॉक्टरेट की है। हमारे एक दोस्त हैं, खुदा उनको सेहत और सलामती भी दे, उनको तरक्की भी दे, सिर्फ डॉक्टरेट नहीं किए उन्होंने बल्कि अभी हालिया और बहुत यंग आदमी हैं, 28-29 साल के हैं, और अभी चाइना से फिजिक्स में पोस्ट डॉक्टरेट करके वापस आए हैं। और ये वो लोग हैं जो अपने वतन की खिदमत के लिए दुनिया भर को छोड़कर वापस पाकिस्तान आते हैं। ये हमारे लोग हैं जिन्होंने पाकिस्तान को आज तक बाकी रखा हुआ है, खुदा उनको सलाम।
खुदा उनको सलामत रखे, उनकी तौफीकात में इजाफा करे। अब गौर कीजिएगा, अलबत्ता ये हमारी कौम के एसेट होते हैं और इनको आवाम की सपोर्ट की ज़रूरत होती है, क्योंकि ये अपना सब कुछ छोड़ कर जाते हैं, जब वापस आते हैं तो हमारी हुकूमत हरगिज़ इन लोगों को सपोर्ट नहीं करती। लेकिन ये आपके लिए, मुल्क के लिए काम करने का जज्बा लेकर आते हैं और ऐसे अफराद को आवाम की सपोर्ट की शदीद ज़रूरत होती है। खूब बहरहाल आपकी खिदमत में अर्ज़ कर रहा हूँ, उनसे मैंने इसको डिस्कस किया, मैंने कहा मुझे ये बताइए क्वार्ट्स पार्टिकल वगैरह सबको छोड़ दीजिए, सबसे छोटा ज़र्रा जिससे मजीद कोई जर्रा नहीं निकल सकता वो हाइड्रोजन है। केमिस्ट्री पीरियोडिक टेबल सबको याद आ जाएगा आहिस्ता आहिस्ता, पीरियोडिक टेबल पे सबसे पहला एलिमेंट हाइड्रोजन, एक एटम, हाँ एटम जिसमें एक इलेक्ट्रॉन और एक प्रोटॉन। मैंने पूछा, मैंने कहा केबला ये बताइए आप हीलियम को तोड़कर हाइड्रोजन बनाते हैं, हाइड्रोजन को क्यों नहीं तोड़ते? कहने लगे कि हाइड्रोजन को तोड़ना इंसान के बस की बात ही नहीं है, इसलिए कि हाइड्रोजन को तोड़ करने के बाद जो निकलना हमें पता ही नहीं है कि इसमें से कुछ निकल सकता है या नहीं, का हाइड्रोजन इंसान का बस की बात ही नहीं है, हाइड्रोजन का जो एटम है उसको इंसान तोड़ नहीं सकता, अब तक इंसान के लिए हाइड्रोजन को तोड़ना नामुमकिन है। ये वो जर्रा है कि जिससे आगे मजीद कोई और वजूद एक्सट्रैक्ट नहीं हो सकता। बस अब और कीजिएगा, उनकी तजल्ली ने वजूद की दुनिया में जो मस्तरीन चीज पैदा की वो थी जर्रा। अब हर जर्रा अपनी जगह पर परफेक्शन रखता है, अपनी जगह पर उसकी अहमियत है। हाइड्रोजन की इंपॉर्टेंस आप मुझसे ज्यादा जानते होंगे, हीलियम अपना काम करती है, ऑक्सीजन अपना काम करती है, हर जर्रा हर चीज अपनी जगह उसकी खास हैसियत है। लेकिन क्या सारे के सारे एलिमेंट बराबर है? इन्हीं सारे एलिमेंट में एक एलिमेंट है जो कि सोना कहलाता है, एक एलिमेंट चांदी कहलाती है, एक एलिमेंट हीरा बन जाता है। तो कभी आपने गौर किया है कि इनके दरमियान में ये दराजात का फर्क क्या समझा रहा है? दराजात का फर्क ये बता रहा है कि उस मरहले में भी तरक्की मुतसव्विर है, कमाल की तरफ हरकत मुतसव्विर है। अब पहले मरहले में ये वजूद में कैसे आती है तो हम नहीं बता सके थे, रिवायत ने बयान किया का याद रखना। अच्छा थोड़ा सा एक मरहला तय करा दूं फिर आगे बढ़ूंगा। एलिमेंट से आप कंपाउंड्स में आते हैं तो कंपाउंड दुनिया में मुख्तलिफ कंपाउंड है, पानी भी एक कंपाउंड है, इसी तरह से मुख्तलिफ कंपाउंड दुनिया में पाए जाते हैं, उनमें भी कुछ अशरफ है, अपनी जगह सब परफेक्ट है, अपनी जगह परफेक्ट है, लेकिन कुछ अशरफ है कुछ पस्त है अदना है। यही कंपाउंड तरक्की करके आते हैं हयात में, हाँ पौधों के मरहले में कुछ पौधे अशरफ हैं भाई, हर पौधा अपनी जगह कारामत, हर जगह उसकी अपनी इंपॉर्टेंस, लेकिन हर पौधा वो फायदे नहीं रखता जो दूसरा पौधा रखता है। कुछ जहरीले हैं, कुछ सेहत के लिए मुफीद हैं, जो जितना मुफीद वो उतना अशरफ। अब आप आ जाएं जानवरों में तो जानवरों के अंदर भी क्या है, हर जानवर अपनी जगह परफेक्ट, उसकी इंपॉर्टेंस अपनी जगह महफूज, लेकिन कुछ अशरफ हैं कुछ पस्त हैं। बस पूरी कायनात में दरजों का फर्क यह बता रहा है कि सारी कायनात के अंदर कमाल की तरफ हरकत करने की सलाहियत मौजूद, लेकिन इब्तिदा में ये फर्क कहां से आया, क्यों फजलना बाज़ों अला बाज़ हुआ, बास को बास पर फजीलत कहां से आई, तो ये हमें कभी समझ में नहीं आता। लेकिन रिवायत ने आगे बढ़कर बताया कि जब अल्लाह ने चीजों को वजूद अता किया, अब याद रखिएगा वजूद अता किया, तो अहले बैत अलैहिस्सलाम की विलायत को इनके ऊपर पेश किया गया। अगर अहले बैत की विलायत को कबूल न करे तो असलन शय वजूद में ही नहीं आती। बस ये अहले बैत की विलायत है जिसकी वजह से अशिया वजूद में आती हैं। अब वजूद में आने के बाद मरहला क्या है कि जिसने विलायत का इकरार जितनी जल्दी किया वो उतनी अशरफ होकर जाहिर हुई दुनिया में, जिसने जितनी देर में किया उसका मर्तबा उतना पस्त रहा। कहा पानी मीठा इसलिए है कि इसने विलायत अली का इकरार जल्दी किया, जिस पानी ने देर लगाई वो खारा हो गया, जिस जानवर ने पहल की वो हलाल हो गया, जिसने देर की वो हराम हो गया,
वो हराम हो गया, वो हराम हो गया। जिसने जिसने विलायत अली का इकरार किया वो हलाल हो गया, जिसने देर की देर की देर की वो हराम हो गया। तो अब पता लगा आपको कि क्यों रिवायत ने कहा या अली तुझसे मोहब्बत करेगा वो जो हलाल, और तुझसे नफरत करने वाला हराम ज्यादा होगा। ये मैंने कह रहा, रिवायत कह रही है। अब समझ में आया, जहां कहीं पर मोहब्बत आले मोहम्मद का असर देखो बस वहां हलालियत ही हलालियत है, और जहां बुग़्ज़े अली नजर आए हमसे मत पूछना, अम्मा से जाकर पूछना। ये जो अभी मैंने इसको एक नाम दिया है, ये जो भी 31 अगस्त को हुई ऑल पार्टीज कातिलाने इमाम हुसैन कॉन्फ्रेंस, भाई देखें हमसे बहस करते हैं बिला वजह कि कातिलाने इमाम हुसैन कौन है, किस फिरके से ताल्लुक रखता है, क्या थे क्या नहीं थे। हाँ, वैसे शिया को कभी माने या ना माने, अजीब सी बात है ये तजाद मेरी आज तक समझ में नहीं आया। एक तरफ आगे कहते हैं कि भाई शिया तो थे नहीं पैगंबर के दौर में, लेकिन जैसे ही करबला आती है तो तुम्हें शिया याद आ जाते हैं। भाई हम तो करबला में मौजूद थे, आपका क्या एड्रेस है? आप बताए ना, हम तो चलो करबला में साबित हो गए, आपका क्या एड्रेस है? अपना एड्रेस ढूंढ के लाओ फिर हमसे अगर बात करना। तो बात यह है कि करबला करबला खुद तफरीक पैदा करती है, करबला ही से तो फिरके शुरू होते हैं। जो हुसैन के साथ हो वो शिया हो जाता है, जो ना हो फिर वो क्या होता है, ना उसे पता होता है ना हमें पता। लेकिन अगर आज भी तलाश करना है कि किसके अजदाद वहां पर थे, कातिलाने इमाम हुसैन कॉन्फ्रेंस में जाकर देख लो, ये जो बैठे हुए हैं ये उन्हीं के साथ बैठे हैं जिन्होंने पिछले साल यजीद जिंदाबाद का नारा लगाया था। भाई वही लोग हैं ना, ये वही लोग हैं, ये वही ग्रोह है जो पिछले साल से यजीद जिंदाबाद के नारे लगा रहा है। आज जो यजीद जिंदाबाद के साथ बैठा हुआ है उसी के अजदाद कातिलाने इमाम हुसैन। मशहूर मकूला है, कहते हैं हिस्ट्री रिपीट्स इटसेल्फ, तारीख अपने आप को खुद ब खुद दोहराती है। तो हमसे मत पूछना, जो यजीद जिंदाबाद के नारा लगाने वाले के साथ बैठा है वो खुद बता रहा है कि किसके अजदाद किसके बड़े कातिलाने इमाम हुसैन में थे, कौन था इमाम हुसैन के मुखालिफ और कौन इमाम के साथ था। ज्यादा गौर कीजिएगा, विलायत विलायत अली इब्न अबी तालिब विलायत अइमा है कि जो कायनात में शरफ अता करती है। गौर कीजिएगा, ये अल्लाह तबारक व तआला ने फर्क तमाम जितनी भी चीजें उनके अंदर फर्क कायम किए, लेकिन जो उसने अशरफ तरीन शय इसी पस्त तरीन मादे से खल्क की वो इंसान है। जर्रा पस्त तरीन चीज, इसी जर्रों से इसी खाक से, ये जो कहा जाता दीन या खाक, इससे मुराद क्या है? तमाम जितने भी एलिमेंट हैं। और ये आपको बता दें कि साइंस जितनी तरक्की करने के बाद एलिमेंट्स दरियाफ्त करती है, उसे बाद में पता लगता है कि उस एलिमेंट का कोई ना कोई वजूद इंसान के अंदर पहले से पाया जाता है। सारे जितने भी एलिमेंट्स हैं वो कहीं ना कहीं किसी ना किसी सूरत में इंसान के वजूद के अंदर पाए जाते हैं। अब ये इंसान जिसको अल्लाह ने खाक पस्त तरीन शय से अल्लाह ने इंसान को बनाने के बाद जब इसको मंजिल कमाल अता करना था, तो अल्लाह ताला ने इसको इरादा और इख्तियार तफवीज किया। और मैंने कल आपकी खिदमत में अर्ज किया, एक राह इरादा और इख्तियार क्या है कि अल्लाह ने इंसान के कमाल को, इंसान को खल्क किया। तमाम जितने भी हैवान आता, गौर करें, कोई एक भी हैवान ऐसा नहीं है कि जिसको अपनी जिंदगी गुजारने के लिए इल्म और अक्ल की जरूरत हो। और अगर अल्लाह तबारक व तआला चाहता तो इंसान को भी ऐसे ही पैदा कर देता। इंसान ऐसा पैदा तो हो जाता लेकिन फिर कमाल की मंजिल पर नहीं पहुंचता। अल्लाह ने इंसान को जाहिल पैदा किया, उसको अकल अता की, और फिर इस जाहिल, क्योंकि ये जहल हमेशा, जब अकल और जहल, इंशाल्लाह कभी फुर्सत रही तो आपकी खिदमत में अर्ज करूंगा,
कि ये जहल और अक्ल का कॉम्बिनेशन है जो इंसान को कमाल पसंद बनाता है, ऑटोमेटिकली करता है। इसलिए कि अक्ल जिस वक्त जहल को मुलाहिजा करती है, नक्स को मुलाहिजा करती है, उसे दूर करना चाहती है। उस दूरी के लिए जो जहल अल्लाह ने अता किया, उसको पूरा करने के लिए अल्लाह ने शरीयतें नाजिल की। इतना एहतमाम क्यों किया अल्लाह तबारक व तआला ने, कभी आपने गौर किया ये अल्लाह ताला क्यों कर रहा है? इसलिए कि अब गौर कीजिएगा, अल्लाह तबारक व तआला का एक कुन है, ये कुन कुने तकवीनी कहलाता है, लेकिन दूसरा इरादा अल्लाह तबारक वो है कि जिसको इरादे तशरीई कहते हैं। इरादे तशरीई क्या है? इरादे तशरीई है कि उसने पस्तरीन शय से आकिल को खल्क किया और उसके लिए तशरी को खुद जारी किया। देखिए गौर कीजिएगा, हजरत आदम अलैहिस्सलाम को जिस वक्त अल्लाह तबारक व तआला जमीन पर भेज रहा था तो क्या कहा अल्लाह ताला ने, लेकिन आज एक छोटा सा मसला इसमें तस्कर हो गया। खलीफा क्या होता है? खलीफा किसे कहते हैं? पंजाबी वाला खलीफा नहीं। ऐसे ही खलीफों ने तो हमारे दीन को यहां तक पहुंचा। अरबी वाले खलीफा की बात, अरबी में खलीफा खल्फ से निकलता है। खल्फ अरबी में कहते हैं पीछे आने को, खल्फ है यानी बिल्कुल पीछे बगैर फासले। बात आप तक पहुंच रही है माशाल्लाह, ज्यादा गौर कीजिएगा। इसी से, इसी खल्फ से जब लफ्ज इख्तलाफ निकलता है, इख्तलाफ नहीं होता। इख्तलाफ का माना हमारे यहां उर्दू में लड़ाई झगड़ा है। अगर लड़ाई झगड़ा माना करोगे तो जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम वलीद के दरबार में खुतबा दे रहे थे तो आपने अपनी एक सिफत क्या गिनवाई? आपने कहा मैं वो हूं जो महदन रसालत, मैं वो हूं जो अहले बैतुल नबुव्वा हूं, मैं वो हूं जो मुख्तलफुल मलाइका हूं। मलाइका के इख्तलाफ की जगह मैं, मलाइका के इख्तलाफ की जगह। अब मलाइका के इख्तलाफ की जगह से क्या मुराद है? खुदा ना खास्ता यानी इमाम हुसैन पर आके फरिश्ते लड़ते थे। अब और खल्फ से जब इख्तलाफ निकलता है, इख्तलाफ का मतलब होता है चीजों का ऐसे एक दूसरे के आगे पीछे आना जाना कि जब एक जगह को खाली करे तो फौरन दूसरा वहां मौजूद हो। अरबी अच्छी करो तुम्हें खुद पता लग जाएगा। और कीजिएगा, और कीजिएगा। कुरान क्या कहता है? इख्तिलाफुल लैल वन नहार, अल्लाह ताला की अलामतों निशानियों में से एक क्या है आयत? इख्तिलाफ लैल वन नहार। अब इख्तिलाफ लैल वन नहार का मतलब लैल वन नहार का आपस में लड़ना और झगड़ना नहीं है। इख्तिलाफुल लैल वन नहार का माना क्या है? जैसे ही लैल जाती है नहार, जैसे ही नहार जाता है लैल, बिला फासला आती है, बिला फासला। अगर फासला पैदा हो जाए तो निजाम दरहम बरहम हो जाता। तुम्हें रात और दिन में तो समझ में आता है, दीन में समझ में नहीं आता। भाई हमने तो नहीं कहा, तुम ही कह रहे हो कि कम से कम तीन दिन तो लग गए थे सकीफा में। वो तीन दिन छोड़ो, वो तीन दिन भी छोड़ के माफ कर दिया मैंने तुम्हें, वो तीन दिन माफ कर दिए, माफ कर दिए, माफ कर दिए। खिलाफत उस्मानिया को खत्म हुआ कितना अर्सा हो गया? 100 साल हो गए, 100 साल। जो खिलाफत खत्म हो जाए वो कम से कम हमारे दीन का निजाम नहीं हो सकता। फासला आ जाए तो वहां पर खिला
لغتدانوں جو جا کے لڑنا. لہذا جب حضرت امام حسین نے کہا میں مختلف الملائکہ ہوں تو اس کا معنی یہ ہے کہ زمین کے اوپر وہ وجود میں ہوں کہ جس کے پاس ایک فرشتہ ابھی آ کر گیا نہیں ہوتا دوسرا موجود. اگر تمہیں تنزل الملائکۃ والروح فیھا باذن ربہم من کل امر کا معنی سمجھ میں نہ آئے کہ یہ کہاں پر نازل ہوتے ہیں تو حسین کا حسین جیسا فرزند تلاش کر لینا, مسئلہ حل ہو جائے گا. مختلف الملائکہ ہے, یہ مختلف الملائکہ. اب غور کیجیے گا خلیفہ کیا ہوتا ہے. خلیفہ ہوتا ہے قائم مقام, اور قائم مقام ہمیشہ یاد رکھیے گا پہلے سے بنایا جاتا ہے, بعد میں نہیں. کیوں؟ اگر پہلے سے نہ ہو تو پھر عقلی طور پر اصل میں اور خلیفہ میں فاصلہ تصور کیا جا سکتا ہے. لہذا ہمیشہ کے ہوتے ہوئے ہی بنایا جاتا ہے. لہذا اگر رسول کی حقیقی خلافت کو تلاش کرنا ہے رسول کی زندگی میں تلاش کرو, اور جب تم تلاش کرنے نکلو گے تو صرف ایک مقام ہے کہ جہاں پر رسول خود ہاتھوں پر خلیفہ کو اٹھا کر بتا رہے ہیں من کنت مولا ہو فہذا علی. یاد رکھنا, اب غور کرنا. لہذا اب اپنے ذہنوں میں اچھی طرح سے بیٹھا لو, خلافت کی بحث پیغمبر کی زندگی کے بعد شروع نہیں ہوگی, زندگی میں شروع ہوگی. چونکہ پیغمبر جانتے تھے لہذا دعوت ذوالعشیرہ سے لے کر آخر تک مسلسل خلیفہ گنواتے رہے, بتاتے رہے. بھئی اب آپ سوچو گے دعوت ذوالعشیرہ میں کیوں بیان کیا؟ اس لیے کہ جب دعوت ذوالعشیرہ میں اپنی نبوت کو پیش کر دیا تھا تب سے رسول پر واجب تھا کہ اپنے بعد اپنے خلیفہ کا ذکر کرے. اگر دعوت ذوالعشیرہ کے بعد کسی ایک مرحلے میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے نبی کو واپس بلا لیتا تو سوال باقی رہ جاتا, تم نے نبوت تو پہنچائی خلافت نہیں پہنچا. لہذا پہلے مقام رسالت پر اپنے خلیفہ کا ذکر اس لیے کیا تاکہ اگر اس دوران کہیں پر بھی کوئی ایسا مرحلہ درپیش آ جائے تو یہ بات پیش نہ آئے کہ رسول نے خلیفہ نہیں بنا. لہذا خلیفہ ہمیشہ پہلے سے ہوتا ہے. اب یہ ہماری دنیا کا بھی اصول ہے. آپ الیکشن کرتے ہیں, لوگوں کو مختلف مقامات ملتے ہیں, کسی کو آپ صدر یا وزیر اعظم بناتے ہیں تو فوراً ہی اسی الیکشن میں اسی وقت نومینیٹ کرتے ہیں کہ یہ صدر کا خلیفہ ہوگا, یہ وزیر اعظم کا خلیفہ ہوگا. بھائی کس لیے ہوگا خلیفہ؟ کس لیے ہوگا خلیفہ؟ اس لیے ہوتا ہے کہ جیسے ہی اصل اپنی مقام اپنی جگہ کو چھوڑتا ہے, بھائی صدر صاحب چلے گئے کہیں دورہ کرنے ملک کا, وزیر اعظم صاحب چلے گئے, اب جیسے ہی جائیں گے پیچھے بنانے کی ضرورت نہیں پڑے گی, پہلے سے بنا بنایا رکھا ہوا ہوتا ہے. بس اب آپ غور کرنا, یہ جو قائم مقام وزیر اعظم ہوتا ہے, یہ جو قائم مقام صدر ہوتا ہے, کیا یہ وزیر اعظم کے جانے کا انتظار کر رہا ہوتا ہے کہ یہ جائے اور میں بھاگ کے اس کی کرسی پہ بیٹھ جاؤں؟ صدر صاحب جائیں اور میں بھاگ کر صدر کی, بس یاد رکھنا قائم مقام کس لیے ہوتا ہے؟ کرسی پر اپنی بیٹھتا ہے لیکن اصل کے کاموں کو اس کے پیچھے جاری رکھتا ہے, اس کے کاموں کو رکنے نہیں دیتا. بس یاد رکھنا خلیفہ وہ ہوگا کہ جو پیغمبر کے بعد پیغمبر کے کاموں کو جاری رکھے. کوئی کرسی پر بیٹھ جائے تو کرسی پر بیٹھنے والے کو خلیفہ نہیں کہتے, خلیفہ اسے کہتے ہیں جو کام کو جاری رکھے. بھائی مسلمانوں کو یہی سمجھانا تھا. لہذا جس وقت اصل نے مکہ چھوڑی اپنے خلیفہ کو کام سپرد کر کے گئے, بس سب کو نکال کر اپنا خلیفہ چھوڑ کر گئے تاکہ یہ بتا سکے کہ جس کے ہاتھ سے میری ساری چیزیں ادا ہوں گی ہاتھ وہ ہونا چاہیے جس کے ہاتھ میں اور میرے ہاتھ میں کوئی فرق نہ ہو.
लिहाजा लिहाजा रिसालत का खलीफा कौन होगा, यह तो हिजरत मक्का में ही पैगंबर ने तय कर दिया था कि किसको रिसालत का कौन है जो रिसालत के कामों को जारी करे। अब मैं उन वाकयात की तरफ नहीं जाना चाहता कि पैगंबर के बाद रिसालत के कामों को जारी करना, बस ये याद रखो जिसने भी पैगंबर के बाद रिसालत के कामों को जारी रखा है वही खलीफा भी है और बिला फसल भी है। उसके अलावा यार कल आपकी खिदमत में अर्ज करूंगा इंशाल्लाह, गुफ्तगू को यहीं से आगे बढ़ाऊंगा, मकाम अर्ज करूंगा, आज आपके लिए सवाल छोड़कर जा रहा हूं। असल हटता है तो खलीफा आता है, बस अब आज रात ये सोच कर आइएगा, कल सोचेगा कि खुदा कोई जगह खाली करेगा तो खलीफा आएगा, असल के जाने की कोई जगह, असल के वो जाएगा वो जगह छोड़ेगा तो खलीफा आएगा ना। अब आप खुदा को कहां भेजेंगे जो खलीफा चाहिए, लिहाजा अब ये सोच कर आइएगा कि खुदा को जमीन पर खलीफा की जरूरत क्यों पेश आई। इसलिए अर्ज करूंगा, कल अर्ज करूंगा इंशाल्लाह आपकी खिदमत में, लिहाजा गौर कीजिएगा मकाम क्या है जिनको अल्लाह ने जमीन पर इख्तियार दिया, कल अर्ज करूंगा इंशाल्लाह हैं साहिब इख्तियार, लेकिन इरादे तशरी में मेरी और आपकी भी कुछ जिम्मेदारी है। जब मुझ जैसे अफराद अपनी जिम्मेदारी अदा नहीं करते, साहिब इख्तियार जमीन पर इस तरीके से घसीटे जाते हैं कि मेरे जब चौथे इमाम से पूछा मौला आप पर सबसे ज्यादा जुल्म कहां हुआ, तो जिसने पूरी करबला देखी थी उसने करबला का नाम नहीं लिया, जिसने पहली मर्तबा कूफे का बाजार देखा था उसने कूफे का नाम लिया, तीन मर्तबा सर को झुका कर कहा अशाम अशाम अशाम, मौला शाम में क्या गुजरी, कहा हम जब शाम में गए तो शाम के लोग हमें जानते नहीं थे, हमें पहचानते नहीं थे, बागी समझकर जिस महल्ले से गुजरते थे वहां पर लोग हमें दुष्नाम देते थे, हमें ताने देते थे, हमें पत्थर मारते थे, हमारे ऊपर कूड़ा फेंकते थे, हमारे ऊपर उबलता हुआ पानी फेंकते थे, हत्ता हमारे ऊपर आग को फेंका गया। और इस हालत में यह काफिला शाम के बाजार में पहुंचा है, शाम का इनकार करने वालों जाओ जाकर अपनी किताबों में पढ़ो, इनकी अपनी किताबों में वाकया लिखा हुआ है। पैगंबर के सहाबी हैं जनाब सुहेल साइदी, और जनाब सुहेल लिखते हैं कि मैं इसी दौरान तिजारत करता हुआ शाम पहुंचा था, उम्र ज्यादा है जनाब सुहेल की लेकिन तिजारत करते हैं काफलों के साथ आते जाते हैं, कहा मैं इसी दौरान पहुंचा हूं कहां शाम, और जब शाम पहुंचा हूं तो मैंने अपनी जिंदगी में किसी शहर को ऐसा सजा हुआ नहीं देखा जैसा मैंने शाम को सजे हुए देखा। हर आदमी ने नए कपड़े पहने हुए हैं, हर शख्स के चेहरे पर खुशी दिखाई दे रही है। क्या मैंने एक शामी को रोक कर पूछा, मैंने कहा मुसलमानों की तो कोई ऐसी ईद नहीं है इस जमाने में, क्या तुम्हारी कोई सकाफती ईद है शाम वालों की, कहा नहीं हमारी कोई ईद नहीं है, कुछ लोगों ने हाकिम के खिलाफ खुरूज किया था, उनके मर्दों को कत्ल करके उनके बच्चों और घर वालों को असीर करके लाया गया। सुहेल कहते मैंने ताज्जुब किया कि ये कौन सी पैगंबर की सुन्नत है, ये कौन सा इस्लाम है। कहा मैं मरकजी बाजार नहीं जाना चाहता था लेकिन मेरा कोई जरूरी काम था, मुझे मजबूरन मरकजी बाजार की तरफ जाना पड़ा। कहा मैंने अपनी जिंदगी में इतना इज्तिहाम नहीं देखा था, मैंने इतना रश अपनी जिंदगी में कभी नहीं देखा जितना उस दिन मैंने शाम के मरकजी बाजार में। कहा जब मैं पहुंचा हूं तो इतना रश था, मुझे भी धक्के लगते रहे और एक मर्तबा बहुत जोर का धक्का लगा और मैं धक्का खाते खाते ऐन उस मकाम पर पहुंच गया जहां यह काफिला खड़ा हुआ था। कब वहां पहुंचकर जो मैंने गौर किया तो देखा एक बीमार सर झुकाए खड़ा है,
गले में तौक है, हाथों में हथकड़ियां हैं, पैरों में बेड़ियां, सर झुकाए खड़ा है खामोशी से। कहा मैंने आगे बढ़कर, मैंने कहा जब यहां तक पहुंच गया हूं तो मालूम कर लूं कौन लोग हैं, क्या हुआ है इनके साथ। कहा यह मालूम करने के गरज से मैं आगे बढ़ा और मैंने उस बीमार को एक मर्तबा सलाम किया। कहा मेरा सलाम करना था, उसने एक बड़ी यास की निगाह मेरे ऊपर डाले, बड़ी हसरत से मेरी तरफ निगाह की और एक आह भर के कहने लगा, इस दयारे गरीबा में हम पर सलामती भेजने वाला तू कौन है? हम तो जब से इस दयार में आए हैं, या हमें दुश्नाम मिलता है, या ताने मिलते हैं, या पत्थरों से हमारी तवाजा होती है, तू कौन है हम पर सलाम भेजने वाला? क्या मैं सहाबी रसूल हूं, नाम सुहेले साइदी है, मैं जानना चाहता हूं आप लोग कौन हैं और कहां से ताल्लुक रखते हैं। इमाम ने कहा हमारा ताल्लुक मदीनतुन नबी से है। सुहेल कहता मैं चौंक गया, मदीनतुन नबवी से? अरे कैसे मुमकिन हो सकता है कि किसी मुसलमान के साथ ये सुलूक किया जाए? कहा मैंने पलट कर कहा, मैंने कहा मैं तो खुद मदीना का रहने वाला हूँ, अक्सर अफराद को जानता हूँ, तुम्हारा ताल्लुक किस मोहल्ले से है? कहा मेरा ताल्लुक मोहल्ले बनी हाशिम से है। सुहेल कहता है मैं यह सुनकर एक मरतबा तड़प कर रह गया। मैंने कहा मोहल्ले बनी हाशिम तो पैगंबर की जुर्रियत का मोहल्ला है। कहा मेरी ये बात सुनना थी। एक मरतबा सर उठाकर कहा सुहेल जरा गौर से दे, अली इब्ने हुसैन हूँ। अब यह सुनना था। एक मर्तबा सुहेल ने अपना अमामा जमीन पर फेंका, सर पीट कर रोने लगा, कहने लगा मौला ये कैसे हो गया, अरे आपके साथ ये जुल्म कैसे हुआ? फिर मैंने सवाल किया, मैंने कहा मौला ये जो नेजों पर सर है कहाँ? ये मेरे बाबा का सर है, मेरे चचा मेरे भाइयों के सर हैं। सुहेल कहता है मैं अभी पूछना चाहता था कि ऊँटों पर कौन है, लेकिन एक मर्तबा इमाम ने मुझे ललकार के कहा सुहेल खबरदार ऊँटों पर निगाह मत करना, अरे ये रसूल ज़ादिया है। सुहेल कहता है मैंने ताज्जुब किया, ताज्जुब किया, रोने लगा। मैंने कहा मौला मैं कुछ कर सकता हूं तो मुझे बताइए। मेरे मौला ने एक मरतबा आंसू बहाते हुए कहा सुहेल अगर कुछ चादरों का बंदोबस्त कर सकता है। सुहेल कहता है मैंने कहा मौला मैं करता हूँ, मेरे जेब में पैसे जितने थे मैंने जल्दी जल्दी चादरें ली, चादरें लेकर मैंने बीबियों में तकसीम की। कहता है अभी बीबियों ने चादरों को सर पर ना रखा था, एक मर्तबा नेज़े बुलंद हुए, बीबियों के सरों से चादरों को छीन लिया गया। आकर कहता है मौला मौला ये चादरें नहीं देने देंगे, कोई और काम हो जो मैं कर सकता हूँ। कहा सुहेल ये जो सर उठाए हुए लोग हैं इनसे कह के ये थोड़ा सा ऊँटों से अपने आप को दूर कर लें। मैंने कहा मौला इससे क्या फ़ायदा होगा? कहा अरे सैयद सज्जाद अभी भी बर्दाश्त नहीं करता कि नामहरम निगाहें मेरी बीबियों के सर पर पड़े, अरे ये दूर हो जाएंगे कुछ तो निगाहें तकसीम होगी। सुहेल कहता मैंने आके वो बंदा जिसने सर इमाम हुसैन उठाया हुआ था उसको आकर कहा कि भाई तू फासला इख्तियार कर ले। उसने कहा मैं नहीं हटूंगा अपनी जगह से। मैंने कहा मैं सहाबी रसूल हूँ। उसने मेरी बात ना मानी, मैंने पैसे देने की कोशिश की, उसने पैसे भी नहीं दिए। कहा मैं खड़ा हुआ सोच रहा था कि अब क्या करूँ, इसको कैसे राजी करूँ, ये बात नहीं मान रहा। कहा इसी असना में मैंने देखा थोड़े फासले पर एक चबूतरा बना हुआ था, उस चबूतरे पर चार बूढ़ी यहूदी औरतें बैठी हुई थी, उन चारों बूढ़ी औरतों के दामन में पत्थर भरे हुए थे। का वो पत्थर उठाकर इमाम हुसैन की तरफ फेंकती थी लेकिन सर जरा फासले पर था, पत्थर उनका निशाने पर लग नहीं रहा था।
का उन्होंने भी उसको बुलाया लेकिन वो अपनी जगह से हिला नहीं। तो कुछ देर के बाद उनमें से एक मलहूना ने अपने गले से एक बड़ा कीमती हार उतारा, हार उतार कर उस सर वाले को हार दिखाया और दिखाकर चबूतरे के पास जमीन पर फेंक दिया। कहा अब जब उसने कीमती हार देखा, एक मर्तबा हार उठाने के लिए सर इमाम हुसैन को लिए उस चबूतरे के नजदीक गया। कहा मैं देख रहा था जैसे ही इमाम हुसैन का सर उस चबूतरे के नजदीक पहुंचा, ये चारों मलऊनाएं तैयार हो गई, हाथों में पत्थर उठा लिए। जैसे ही मजलूम इमाम का सर नजदीक पहुंचा, इन्होंने पत्थर मारना शुरू किए। कहा मैं देख रहा था एक पत्थर आकर इमाम की पेशानी पर लगा, इमाम की पेशानी से खून बहना जारी हो गया। कहा यह मंजर मुझसे देखा नहीं गया। मैंने एक मर्तबा बद्दुआ के लिए हाथ उठाए और दुआ की, बद्दुआ की, ऐ परवरदिगार मैं तेरे नबी का सहाबी हूं, अगर मेरी कोई इज्जत तेरी बारगाह में है मैं बद्दुआ करता हूं इन चारों को वासिले जहन्नम कर दे। कहा अभी अभी मेरी बद्दुआ के अल्फाज खत्म नहीं हुए थे, एक मर्तबा चबूतरा हिला, हिलकर जमीन पर गिरा, मेरे सामने चारों वासिले जहन्नम हो गई। कहा मैं ये मंजर देख रहा था, इतने में इमाम अपनी हथकड़ियों को संभाले, अपनी बेड़ियों को संभाले, मेरे नजदीक आए और आकर मुझसे कहा सुहैल, सुहैल तू एक पत्थर की जरबत बर्दाश्त न कर सका और तूने बद्दुआ कर दी। अरे सैयद सज्जाद के दिल से पूछ, मेरे सामने मेरे अली अकबर के नेजा लगा, मेरे कासिम के बदन को पामाल किया, मेरे सामने मेरे चचा के बाजू कलम हुए, मेरे सामने मेरा 6 महीने का अली असगर बाप की आगोश में ज़िबह कर दिया गया, मेरे सामने मेरे बाबा की गर्दन को कौन खंजर की जरबतों से काटा गया, मेरे सामने मेरे बाबा के जनाजे पर घोड़ों को दौड़ाया गया, अरे मेरे सामने बीबियों की रिदाओं कुछ سیران کربلا منتقم زہرا امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام کے ظہور میں تعجیل فرما بارے الہ مومنین دنیا میں جہاں جہاں آباد ہیں سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھ ان کی پریشانیوں کو دور فرمام بارے الہ عزاداری سید الشہداء کا دفاع فرمام تحفظ فرما और जितने भी आज़ादारी के दुश्मन हैं उन्हें नीस्त नाबूद फरमा। जहाँ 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 बारे इलाहा मोमिनीन बातिल से बरसर पैकार हैं उनको नुसरत व कामयाबी इनायत फरमा। तमाम उलमा मराजे जाम की हिफाजत फरमा। बारे इलाहा हम सबको इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम के अमान अनसार में शुमार होने की तौफीक इनायत फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। आखिर में एक मरतबा अपने तमाम मरहूमीन शहदाए मिल्लत जाफरिया और बिलखसूस सैयद अख्तर अब्बास जैदी, सैयद नासिर अब्बास जैदी, सैयद मंजूर अब्बास जैदी, सैयदा अख्तर खातून और सैयद मोहम्मद कैसर जैदी के लिए फातिहा पढ़कर इशाल फरमा दीजिए। बिस्मिल्लाह।